हाय फ्रेंड्स। आ गई मैं वापस अपने नुस्खों का पिटारा लेकर। आज मैं अपने पिटारे से लेकर आई हूँ हिकअप्स यानी हिचकी भगाने का अचूक नुस्खा। हिचकी आने से एक तो हमें समस्या भी होती है और दूसरे कई बार शर्मिंदगी भी महसूस होती है। तो जब भी आपको हिचकी आए आप मेरा ये नुस्खा तुरंत आजमाएं। आपके घर में गुड़, चीनी ये सब तो हमेशा ही रहती है। बस आपको क्या करना है, फटाफट से थोड़ा सा गुड़ मुंह में लेना है और अपनी नाक को कस के बंद करके एक गिलास पानी पी जाना है। और फिर हिचकी कहाँ गई, ढूंढने से भी नहीं मिलेगी। ठीक है, आप इसे करें जब भी आपको हिचकी आए और जब आपको फ़ायदा हो तो आप मुझे बताना ना भूलें। थैंक यू।